आज हम देखने वाले हैं कौन सा देश का बोतल सबसे ज्यादा मजबूत है। सबसे पहले हम नेपाल का बोतल को नीचे फेंक के देखेंगे, लेकिन यह क्या, ये तो यहीं पर टूट जाती है और कंपटीशन हार जाती है। अब बारी आती है पाकिस्तान की मजबूत बोतल की, लेकिन यह क्या दोस्तों, पाकिस्तान की बोतल भी टूट जाती है और कंपटीशन हार जाती है। अब बारी आती है हमारे देश इंडिया की बोतल की, क्या आखिरी समय तक टिक पाएगी। उसे देखने से पहले लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट में आई लव माई इंडिया जरूर लिखना। लेकिन दोस्तों आप देख ही सकते हो, इंडिया की बोतल आखिरी समय तक नहीं टूटती। फोटो के लिए लाइक सब्सक्राइब करना।